फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स आज मैं आप लोग को दिखाऊंगा ये जो एम्पलीफायर आप लोग देख रहे हैं, ये एम्पलीफायर मॉडल नंबर SX9000 और ये 3055 ट्रांजिस्टर का है। तो पिछले वीडियो में आप लोग को मैंने दिखाया था ये वाला सोनी का स्पीकर बॉक्स रिपेयर करना, और ये स्पीकर बॉक्स जो है ये इस एम्पलीफायर के ज़रिए चलाया जाता था। तो ये एम्पलीफायर का अभी जो रिपोर्ट आया है मेरे पास, ये एम्पलीफायर अभी परफेक्ट कंडीशन में नहीं है। इसका एक चैनल काम कर रहा है और दूसरा चैनल काम नहीं कर रहा है। तो ये जो एम्पलीफायर है इसको मैंने स्क्रू जो है इसका कैबिनेट का स्क्रू मैंने खोल के रखा है। अब मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। देखिए मैंने इसको ओपन कर दिया। अब ये जो एम्पलीफायर है इस एम्पलीफायर का दिखाई दे रहा है यहाँ पे दो रेसिस्टर जो है, ये दो रेसिस्टर 5 वाट का चेंज किया गया है। पहले किसी ने काम किया था इस मशीन में, और ये बाकी जो रेसिस्टर है ये दोनों अभी ओरिजिनल लगा हुआ है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर जो फॉल्ट है वो चेक करेंगे। और चेक करने से पहले मैं आप लोग को बता देता हूँ, आप लोग हमेशा मेरा वीडियो देखते रहते हैं लेकिन आप लोग लाइक नहीं करते हैं, शेयर नहीं करते हैं। चलिए ठीक है, अगर वीडियो अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए कि वीडियो क्यों आप लोग को अच्छा नहीं लगा। और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और सब्सक्राइब करने से मेरा जितना भी वीडियो मैं बनाता हूँ आप लोग के लिए, वो सब वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं इसका ड्राइवर सेक्शन में BD 139 और BD 140 ट्रांजिस्टर इस्तेमाल किया गया है। देखिए 140, ये BD 140 और ये BD 139 दोनों ट्रांजिस्टर इस्तेमाल किया गया है। और इस्तेमाल किया गया है 547 यानी 547 ट्रांजिस्टर BC 547। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। ये इसका पावर प्लग है और प्लग को मैं अभी इन कर रहा हूँ AC वोल्टेज में, और AC वोल्टेज ऑन कर दे रहा हूँ। अब चलिए देखते हैं कि फॉल्ट जो है वो किस तरीके का है। यहाँ पे इसका पावर स्विच है, स्विच ऑन करते हैं। ये मॉड्यूल आप लोग को दिखाई दे रहा है, तो अब मैं मॉड्यूल को FM मोड में सेट कर देता हूँ। और देखिए यहाँ पे स्पीकर वायर मैंने कनेक्ट करके रखा है, और आप लोग को मैंने थोड़ी देर पहले भी बताया था ये 3055 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। ये ओरिजिनल ट्रांजिस्टर है, और बाकी दिखाई दे रहा है दो ट्रांजिस्टर। ये दो ट्रांजिस्टर जो लेफ़्ट की ओर दिखाई दे रहा है 3773, ये चेंज किया गया था कभी। चलिए अभी ऑन करने के बाद देखता हूँ इसमें क्या बताता है। The Bluetooth device is ready to pair. अब मैं एक मोबाइल इसके साथ कनेक्ट करता हूँ। देखिए ब्लूटूथ नेम आ गया। अब मैं कनेक्ट करता हूँ, ब्लूटूथ मोड कनेक्ट हो गया। सेट बिल्कुल चालू है। अब मैं देखता हूँ ये दूसरा जो इसका सेट है, दूसरा जो साइड है, दूसरा साइड का क्या होता है रिज़ल्ट। तो दूसरा साइड का स्पीकर वायर मैंने कनेक्ट कर दिया। अब चलिए देखते हैं कि साउंड में क्या प्रॉब्लम होता है।
भी कम नहीं हो रहा है, ये पूरा बंद है, फिर भी स्पीकर चल रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले इसका जो ऑडियो इनपुट है, ऑडियो इनपुट हम लोग देखेंगे। और अब मैं गाना बंद कर दे रहा हूँ। बंद करने के बाद इसका जो फॉल्ट है वो हम लोग ट्रेस करेंगे। तो ऐसा एक ट्विज़र लीजिए और ये जो दिखाई दे रहा है ये राइट चैनल और ये लेफ़्ट चैनल, दोनों चैनल का इनपुट है। ये बेस ट्रिपल बोर्ड है। तो यहाँ से देखते हैं। ठीक है, ये राइट चैनल का है, ये राइट चैनल का इनपुट है। यहाँ से बेस ट्रिपल से प्री एम्पली होके यहाँ से ऑडियो इनपुट हो करके यहाँ ड्राइवर सेक्शन में जाता है और ड्राइवर सेक्शन से ऑडियो आउटपुट होके स्पीकर में कनेक्ट होता है। तो यहाँ ऑडियो बिल्कुल ठीक है। ठीक है, तो ये वाला पोटेंशियोमीटर चेक करेंगे कि ये सही से काम कर रहा है कि नहीं। तो मैं अभी इसको खोल लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने ये जो वॉल्यूम कंट्रोल के लिए जो पोटेंशियोमीटर लगाया हुआ था, ये जो है ये 47 किलो ओम का है। ये पोटेंशियोमीटर चेक करेंगे और चेक करने के बाद इसको चेंज कर देंगे। सो फ्रेंड्स, किस तरीके से चेक करेंगे ये मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो ये मल्टीमीटर को इस तरीके से आप लोग कंटिन्यूटी मोड में सेट कर दीजिए। सेट करने के बाद देखिए, शॉर्ट करने से कंटिन्यूटी बता रहा है। तो यहाँ पे चेक करते हैं, कंटिन्यूटी दिखा रहा है 17 ओम्स और यहाँ पे दिखा रहा है यहाँ पे 17 दिखा रहा है और यहाँ पे 0 दिखा रहा है। ठीक है, एक चैनल में 17, एक चैनल में 0 और यहाँ पे भी कुछ नहीं, यहाँ पे भी कुछ नहीं। यानी ये जो पोटेंशियोमीटर है, ये पोटेंशियोमीटर ये वाला चैनल ख़राब है। इस साइड में एक चैनल चलता है, एक साइड में एक चैनल चलता है। पीछे वाला जो तीनों लीड देख रहे हैं, ये पीछे वाला में कनेक्ट रहता है राइट चैनल और ये आगे वाला में कनेक्ट रहता है लेफ़्ट चैनल। तो पीछे वाला काम नहीं कर रहा है, मतलब ये पोटेंशियोमीटर ख़राब है। तो इसको मैं चेंज कर देता हूँ और चेंज करने के बाद आप लोग को मैं दिखाता हूँ। तो मैं अभी ये नया एक्टो 47 किलो ओम का पोटेंशियोमीटर लगा दिया है। अब मैं इसको इसके अंदर फिट कर देता हूँ। मैंने नया पोटेंशियोमीटर लगा दिया है और ये कंप्लीट हो चुका है। और ये पुराना वाला है, इसका कोई काम नहीं है, इसको मैं फेंक दे रहा हूँ। चलिए अब इसको मैं चेक करता हूँ। देखिए, अब कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए और अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।